गुड मॉर्निंग गाइस। वाओ नाइस हाउस। देखो ये है हाउस का पास कितना सारे टॉय कार। इधर देखो, हम तो सबको दिखाएंगे एक एक करके। तो ये है हेलीकॉप्टर, ये तो जीसीपी येलो कलर। ये येलो कलर जीसीपी किधर जा रहा है? इस जीसीपी को हम ले जा रहा है मिट्टी के पास। वाओ गाइस देखो, ये तो मिट्टी का नो नो नो, ये देखो क्या मिल गया इस मिट्टी के अंदर। ये तो मिल गया सुपर कार। इस सुपर कार को इस रास्ते से चलाएंगे तो गैस चल गया। और गैस चैलेंज में नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बजा दीजिए। और दिखाएंगे क्या है ये तो छोटा ट्रैक्टर मिल गया, मिनी ट्रैक्टर। ये मिनी ट्रैक्टर को हम चलाएंगे इधर। बम बम बम, ये इस रास्ते से चला गया। ये देखो गाइस, इतना सारे मिट्टी को हम एक एक करके कार बाहर करेंगे। ये तो छापा पड़ गया इस मिट्टी के अंदर। तो गाइस सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बजा दीजिए। देखो यही दूसरे बार मिल गया। वाओ, ये तो टोटो रिक्शा लग रहा है। देखो 4 व्हील वाला टोटो रिक्शा। हम दिखाएंगे और क्या मिलता है कि नहीं। इधर देखो, ये तो मिल गया। क्या है? ये तो जीप मिल गया। वाह नाइस जीप। इस जीप को हम चलाएंगे, उधर चलाएंगे। देखो ये तो चल रहा है, बम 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 चला गया है। और नेक्स्ट हम खोजेंगे अच्छे तरह से। ये तो क्लो, ये है जीप। वाओ, ये है जीसीबी। नो नो नो, येलो कलर जीसीबी को हम लेके आया इस काम पे। ओ गाइस क्या मिल गया? इधर देखो, इतना बड़ा क्या है ये। तो हम ढूंढ कर बाहर करेंगे इस मिट्टी के अंदर से। वाओ, ये तो गाइस देखो चक्का दिखाई दे रहा है। ये तो 6 चक्का वाला क्या है ये? नो नो नो, इसको हम ओ फुल टैंक। नाइस, फुल टैंक कितना बड़ा है ये। देखो गाइस इसका कितना बड़ा फुल टैंक, 4 व्हील वाला फुल टैंक। इस रास्ते से हम चलाएंगे इसको, बम बम बम। तो देखो गाइस, ये तो नो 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 पलटी मार दिया। वाओ गाइस, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बजा दीजिए।